ये फ्रिज लेने से पहले एक बात जरूर जान लो दोस्तों, मैंने अभी नया सैमसंग 215 लीटर रेफ्रिजरेटर लिया है और इसमें एक इंटरेस्टिंग बात है जो आपको जरूर जाननी चाहिए। ये 2026 का लेटेस्ट मॉडल है और इसमें बड़ा फ्रीजर दिया गया है जो पुराने मॉडल से काफ़ी ज़्यादा स्पेसियस है। सबसे सरप्राइजिंग बात यह है कि पहले जो 5 स्टार मॉडल था उसका इलेक्ट्रिक कंजप्शन जितना था लगभग उतना ही इस 4 स्टार मॉडल में भी देखने को मिल रहा है। मतलब इलेक्ट्रिसिटी सेविंग भी अच्छी है और स्टोरेज भी ज़्यादा मिल रहा है। डेली यूज़ के लिए ये रेफ्रिजरेटर काफ़ी प्रैक्टिकल लग रहा है। डिज़ाइन भी काफ़ी प्रीमियम है और कलर भी बहुत अट्रैक्टिव है जो किचन में अच्छा लुक देता है। अगर आपको इसका एग्जैक्ट प्राइस जानना है तो नीचे कमेंट जरूर कीजिए, मैं आपको इसका प्राइस और पूरा एक्सपीरियंस भी बताऊंगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच और अगर चैनल में नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए क्योंकि मैं इस टाइप की वीडियोस आपको हमेशा लेकर आऊँगा। फिर मिलते हैं ऐसी किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।